नीली नाम की एक छोटी नीली चिड़िया घने जंगल में रहती थी। वो बहुत तेज उड़ती थी और उसमें गजब की हिम्मत थी। जंगल में एक बड़ा बाज रहता था जिससे सभी पक्षी डरते थे। एक दिन बाज ने एक छोटे तोते के बच्चे को पकड़ लिया। उसकी माँ रोने लगी, लेकिन किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो बाज का सामना कर सके। तभी नीली आगे आई और अपनी चोंच से बाज को तंग करने लगी। वो तेजी से उसकी आंखों के सामने उड़ने लगी। गुस्से में बाज ने तोते को छोड़कर नीली का पीछा किया। नीली उसे एक ऐसे पेड़ के पास ले गई जहां दो शाखाओं के बीच एक तंग जगह थी। नीली तो आसानी से निकल गई, लेकिन बाज वहां फंस गया। बहुत कोशिश करने के बाद भी वो नहीं निकल पाया और हार मानकर उड़ गया। तोते की मां ने नीली को धन्यवाद दिया और जंगल के सभी पक्षी उसकी बहादुरी की प्रशंसा कर